मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है। बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। क्या बात है, क्या बात है। चलिए शुरू करते हैं। हाँ तो भाइयों और उनकी प्यारी प्यारी बहनों, बिना टाइम वेस्ट किए अपने कान में यंत्र लगा लो। लगा भी लिया? बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा सालो। तो आओ यार शुरू करते हैं। मैं क्यों किसी और को देखूं? मेरा वाला किसी से कम है क्या? ना बिल्कुल कम नहीं है, 36 में से पूरे 40 गुण मिल रहे हैं। नहीं, मैं नहीं मानता। तुम मेरे हस्बैंड हो, तुम्हारी जीत नहीं तो मेरी जीत है। अच्छा। A few moments later. बेबी बेबी? अबे इसकी माँ का सौकाना का भाई यहाँ चल क्या रहा है? एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। दिल में अगर एक ही शख्स हो ना तो सामने जितने भी आए कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ ये बात तो सही है कि दिल में अगर कोई एक शख्स हो तो कोई आए फर्क नहीं पड़ता, पर यहाँ तो लाइन लगा पड़ा है। कौन कह रहा माँ की चूस चूस की झाड़ेगी? भाई इसमें गुस्सा होने की क्या बात है यार, तुम ही देख लो। ये कोई रंडी खा रहा है। यही नहीं, अभी और सुनिए। वायरल होने के लिए लोग किस हद तक गिर जाते हैं ये आप लोगों को भी बहुत अच्छे से पता है। बिल्कुल अच्छे से पता है, अगर ये बात कोई अच्छा कंटेंट क्रिएटर बोल रहा है तो, पर यहाँ तो सीन ही अलग है। रुको जरा, सब्र करो। जाने तू मेरे इरादे। क्या माल है यार। वायरल होने के लिए लोग किस हद तक गिर जाते हैं ये आप लोगों को भी बहुत अच्छे से पता है। वो तो सबको पता है, वायरल होने के लिए लोग कुछ अलग करते हैं, पर कोई इतना भी अलग करता है ये तो आज ही पता चला है। इसकी मेरी वीडियो नीचे से लेकर पूरे ऊपर तक चेक कर लीजिए, कहीं पर भी कोई भी वल्गैरिटी नजर नहीं आएगी। नीचे से लेकर ऊपर तक? Women. अरे वो पापा की परी वीडियो ही चेक करना है ना, या फिर तुम्हारे बगल में बैठे पेशेंट को? कहीं पर भी कोई भी वल्गैरिटी नजर नहीं आएगी। यहाँ पे ये मोहतरमा वल्गैरिटी की बात कर रही है, तो चलो अब ये भी देख लेते हैं। अब देख तू, अब देख तू, अब तू गया बेटा, अब तू गया, देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। और लास्ट में मैं बस इतना ही बोलना चाहूंगा कि ये वीडियो केवल इंटरटेनमेंट पर्पज के लिए बनाया गया है, तो कृपया इसे दिल पे ना लें। इसी के साथ आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार। मुझे नहीं पता, मुझे 2 मिलियन लाइक्स चाहिए, कैसे ना कैसे करके मुझे चाहिए। इतना झिला मैं कभी नहीं होऊंगा अपनी पूरी जिंदगी में जितना इसमें झिलाऊं, मुझे चाहिए ही चाहिए। तो लाइक मारो, और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो। वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी जा रहा हूं, मुझे पैसों के पीछे भागना है। बाय। यो यो यो, चरस गंजा मेरे को प्यारा, चरस गंजा मेरे को प्यारा। फुकू में सुबह शाम रात को दिन, मम्मी बोले मत कर, पापा बोले मत कर, आंटी बोले मत कर, मत कर, मत कर। पता है मैंने क्या बोला? चरस गंजा मेरे को प्यारा, चरस गंजा मेरे को प्यारा।